बिसमरिम नहमदूआनसली रसूलहल करीम अल्लाम प्यारे दोस्तों में नाफ़ चैनल में एक बार फिर आपको खुश आमदीद मेरा नाम मोहम्मद एहसानल सज्जाद है और सिलसिले सरतुलनबी सल्हस की इस वीडियो में हम हज़रत इब्राहीम के फ़र्जंद अर्जुमन और अदनानी अरबों के जद्द अमजद हज़रत इसमाइल आलाम और उनके औलाद के बारे में बात करेंगे इससे पहले की वीडियोज़ में अब तक हमने जज़ीरा अरब के जोग्राफिया के अलावा अरब बायदा और अरब आरबा की तफसील देखी थी और उसके बाद हज़रत इब्राहीम के शजर नसब और हालत ज़िंदगी के बारे में इससे पिछली वीडियो में बात की थी जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी उनके लिए उस वीडियो का लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है तो आइए अब अपने मौजू की तरफ आते हैं और इस सिलसिले को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बढ़ाते हुए हज़रत इस्ईलम और उनकी औलाद के मुतालिक बात करते हैं हजरत इब्राहीम के कई बेटे थे जिनमें दो बेटे बहुत मशहूर हुए क्योंकि दोनों जलील कदर और अज़ीम पैगम्बर गुजरे हैं इन दो बेटों में यानी हज़रत इस्माईल आलम और हज़रत इसहाकलम में इसमाईल आल उम्र और बुजुर्गी के अतबार से बड़े थे जिन्होंने हज़रत हाजरा कपतिया के शिकम अतर से जन्म लिया हज़रत इब्राहीम इब्राहीमाम जिनका वतन शाम की सरजमीन था इस्माइल इसमाईलम और उनकी वालदा को लेकर शाम से रवाना हुए और सरजमीन मक्का में फ़ारान के पहाड़ों में अल्लाह ताला के हुक्म से तन्हा छोड़ कर चले आए फिर वहाँ अल्लाह ताला ने हजरत हाजरा के लिए ज़मजम का चश्मा जारी फरमाया इसके कुछ अरसे बाद वहाँ से पानी की तलाश में एक कहतानी कबीले बन जुरहम का गुज़र हुआ उन्होंने पानी का चश्मा देखकर हज़रत हाजरा से वहाँ आबाद होने की इजाज़त चाहिए हजरत हाजरा ने उन्हें इस शर्त पर मुकम होने की इजाज़त दे दी कि पानी के इस्तेमाल के अलावा चश्मे पर उनका कोई मालिकाना हक न होगा इसमाईल आल अपनी वालदा के हमरा मक्का ही में पले बढ़े जब आप लड़कपन की उम्र में पहुंचे तो हजरत इब्राहीम को हुकम मिला कि आपको अल्लाह ताली की राह में कुरबान करें इस पर सलाम ने इंतहाई बुरद का मज़ाहरा करते हुए अपने आप को पेश फरमा दिया और ख़ूब सब्र से काम लिया दोस्तों हज़रत इसमाइल आलम जब जवान हुए तो एक रिवायत के मुताबिक आपने कौम अमालिका की एक औरत से शादी की बाद में आपके वालद हज़रत इब्राहीम ने उस औरत को छोड़ देने का हुक्म दिया तो आपने उस औरत से जुदाई इख्तियार कर ली और फिर बनो जुर्म के सरदार मजाज बिन आमिर की बेटी सईदा से शादी की जिससे आप के बारह बेटे हुए जिनके नाम तारीख़ की किताबों में मौजूद हैं इन बारह बेटों से मुख्तलफ़ायल वजूद में आए शुरू में सब ने मक्ही ही में बुदाश इख्तियार लेकिन बाद में ये कबाइल जजी अरब और इसके बैरून मुख्तलिफ अतराफ़ में फैल गए और इनके हालात ज़माने की दबीज़ तारीखियों में दब कर रह गए अलबत्त बड़े दो बेटे नाबित और कैदार इस गुमनामी से मुस्तना रहे और कहा जाता है कि हिजाज मुक़दस के तमाम अरब लोग हज़रत इस्माईलम के इन्हीं दो साहबजादों यानी नाबित और कैदार की औलाद में से हैं एक कॉल के मुताबिक अदनानी अरबों के जद्द हमजद अदनान हज़रत इस्माईल आम के बेटे कैदार की नस्ल से हैं लेकिन बाज़ मौर्रखीन ने इस पर इख्लाफ़ किया है और अदनान की नस्बत आप के बड़े बेटे नाबिद की तरफ की है बर अल्लाह बेहतर जानता है नाबित की औलाद निपति या अम्बाद कहलाए और इन्हें शुमाली हिजाज़ में फ़रग़ और रूज हासिल हुआ वहाँ इन्होंने एक ताकतवर हुकूमत कायम की जिसका दारुल हुकूमत तारीखी शहर बतरा था बतरा जिसे अंग्रेज़ी में पेट्रा कहते हैं जनूबी उर्दन में वाद मूसा के करीब एक आसार क़दीमा और अरब तारीखी शहर है जो ख़ते में सयाहों की भरपूर तवज्जो का मरकज़ है और बड़ी बड़ी चटानों में घिरा हुआ है ये शहर ममलिकत अम्बाद का दारुल हुकूमत होने के साथ साथ उनका तजारती मरकज़ भी था गजा और दमिश्क जाने वाले काफ़ले इसी शहर से होकर गुजरते थे आज भी यहाँ उनकी कदीम और चटानों को तराश कर बनाई हुई इमारतों के खंडर मौजूद हैं जिस पर उनकी तर्ज तमीर की गहरी छाप है उनकी हुकूमत अपने ज़माने की एक मजबूत सल्तनत थी किसी को उनके मुकाबले की ताब न थी लेकिन बिल आखिर रूमियों ने आकर उन निपति को क़स्े पारीना बना दिया और इस तरह ये लोग जवाल पजीर हो गए इनके मुकाबले में कैदार बिन इसमाहील आसम की नसल मक्का ही में फलती फूलती रही यहाँ तक कि अदनान और फिर उनके बेटे माद का ज़माना आ गया नबी करीम सल्ह वसलम और अदनानी अरबों का सिलसिला नस सही तौर पर यहीं तक महफूज़ है अदनान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नसब में इक्कीसवीं पुष्ट पर पढ़ते हैं बाज़ रिवायात में बयान किया गया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने सिलसिले नसब जिक्र फ़रमाते तो अदनान पर पहुँच कर रुक जाते और आगे न बढ़ते और फरमाते कि माहरीन अंसाब गलत कहते हैं यानी अदनान से हजरत अलैहि सलाम तक का सिलसिला महज जन व तखमीनी और व गुमान पर मबनी है आलम दोस्तों इसमाईल सलाम अपने वालद हज़रत इब्राहिम इब्राहीम्स के साथ खाना काबा तमीर करने के बाद अपनी पूरी ज़िंदगी इसके मुतवली रहे इनकी वफात के बाद ये ज़िम्मेदारी इनके बड़े बेटे नाबिद ने संभाली ये अपने ज़माने में मक्का के हाक़े में आला और रईसे काबा थे लेकिन इनके जाने के बाद दीगर बनी इस्माइल के बजाय मोजाज बिन आमर जो रिश्ते में आपका नाना था बैतल्ला पर काबिज़ हो गया और आल इसमाइल ने बावजूद अजमत व अक्सरीत के रिश्ते की नज़ाकत और बैतल्ला की हरमत की खातिर किसी किस्म का झगड़ा मोल नहीं लिया इस तरह मक्का और उसके गिरदो नवा पर बनी इस्माइल के बजाय बन वुरहम का कब्ज़ा हो गया एक तवील अरसे तक बनो जुरहम काबे के मुतवली रहे लेकिन जब इनकी बदामालियाँ हद से तजावज़ कर गईं तो अल्लाह तन पर बनो खजा को मसलत कर दिया दोस्तों बन खुजा का जिक्र मैं शुरू की वीडियोस में कहलानी कबाइल की वजाहत में कर चुका हूँ यह कबीला यमन के कहतानी कबाइल में से है जो बाद में वहाँ से हिजरत कर आए थे यमन से निकलने के बाद इन्होंने मक्का के करीब मर्र जहरान में रिहायश इख्तियार कर ली थी ये लोग काबे की तोहन और बेहरमती को देख कर सीख पा हो गए और इसको बर्दाश्त न कर सके और बिल आखिर इन्होंने बनु जुरम के साथ एलान जंग कर दिया इस तरह बनू जुरम को शिकस्त हुई और बनु खुजा ने काबे पर कब्ज़ा करके बनु जुरम को जिलावतन कर दिया इसके बाद एक तवील मुद्दत तक मक्का की हुक्मरानी बनु खुजा के पास रही तान के बिन कलाब के ज़माने में जो आप वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब का परदादा था बैतुल्ला की विलायत इसके सपर्द हो गई जिसकी तफसील इनशा अपने मौके पर बयान करूँगा दोस्तों बनखा के लोग भी बदतरीन मुतवली और जालिम हुक्मरान साबित हुए क्योंकि इन्हीं के आदि हुकूमत में हिजाज़ के अंदर बुत परस्ती का आगाज़ हुआ इससे पहले आम बशंदगा अरब दीन इब्राहिमी के पैरू थे लिहाजा सिर्फ अल्लाह की इबादत करते थे और तोहद पर कारबंद थे लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ इन्होंने खुदाई दरस व नसीहत का एक हिस्सा भुला दिया मगर फिर भी इनके अंदर तोहेद और दीन इब्राहिमी के शायर बाकी रहे यहाँ तक कि बनू खुजा का सरदार अमर बिन लुहाई मंजर आम पर आया जिसके बारे में कहा जाता है कि इसी ने अहले अरब में शर को बुत परस्ती की रस्म डाली और शाम से बुत लेकर आया और खाना काबा में नस्ब किए इस तरह अरब में बुत परस्ती का आगाज़ हुआ दोस्तों इसके साथ ही मैं आज की वीडियो का अख्ताम करता हूँ इससे अगली वीडियो में इनशा हम अमर बिन लोहई के बारे में तफसील से जानेंगे कि किस तरह उसने अरब में शिरक और बुत परस्सी का आगाज़ किया नीज़ ये कि इस्लाम के, के ज़हूर से कबल अरब में कौन कौन से बड़े बुत पाए जाते थे और वो किन किन मकाम पर नस्ब थे उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको इसमें किसी किस्म की कोई कमी महसूस हुई या आप इस बारे में कोई बेहतरी की राय देना चाहते हो तो कमेंट में ज़रूर इससे आगाह कीजिएगा मैं आपका मशगूर रहूँगा दोस्तों इस वीडियो को दूसरों तक पहुँचाने के लिए शेयर ज़रूर कीजिएगा और जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो मजीद वीडियो से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ अल्लामक वरहल वर्का